गाइस फाइनली गाड़ी लग गई है, बस इसके पार्ट खुलने शुरू हो गए हैं, बस देखते हैं क्या करना है इसका। गाइस फाइनली फिटिंग हो गई है, तो अब टेस्ट ड्राइव जाएगी, उस पर पता चल जाएगा कि पावर ड्रॉप की वजह से अगर पावर ड्रॉप ना हुई तो वोल्टेज बोर्ड है। गाइस फिलहाल इसमें ये पार्ट चेंज हो गया, नया वाला लग रहा है, तो बस थोड़ी देर और फिर चलेंगे। तो गाइस अभी फाइनली जा रही है टेस्ट ड्राइव, ये अब पता चल जाएगा कि पावर ड्रॉप हो रही है कि नहीं हो रही। अगर इसकी पावर फिर भी ड्रॉप हो रही है तो फिर इसका आई थिंक हेड वगैरह चेंज होएगा। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब ठीक होंगे और ठीक होने चाहिए। तो फिलहाल सुबह के बज रहे हैं 5:51। तो मौसम चेक करो, क्या ही बेहतरीन मौसम हो रखा है। बाकी आज आपका भाई जा रहा है दिल्ली भाई इतने चक्कर लग रहे हैं इस बाइक के चक्कर में, क्या ही बताऊँ, पता नहीं नज़र लग गई है। बाकी बाइक तो बहुत प्यारी है, नो डाउट, पावर वगैरह सब कुछ ठीक है, पर जो इसमें प्रॉब्लम्स आ रही है ना, उससे लेके मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। बाकी कोल्ड स्टार्ट हो गई बाइक गाइस, इसमें ना नॉइज़ प्रॉब्लम आ रही है, पता नहीं क्यों, इसीलिए आपका भाई दिल्ली जा रहा है। तो फटाफट बिना किसी देरी से निकलते हैं। बाकी मौसम वगैरह भी ख़राब हो रखा है, बारिश वगैरह ना ही मिले तो बढ़िया, ऐसे ही मौसम रहे। तो फिलहाल बिना किसी देरी के निकलते हैं फटाफट दिल्ली, क्योंकि दिल्ली ना बहुत तगड़ी बैंड बजती है भाई, दिमाग ख़राब हो जाता है, ट्रैफिक ऊपर से यार क्या ही बताऊँ। तो निकलते हैं गाइस। मौसम क्या है बेहतरीन हो रखा है यार, क्या ही मज़ा आ रहा है सुबह सुबह राइड करने का। बाकी सुबह सुबह राइड करने का तो एक अलग ही मज़ा है यार, कोई टेंशन नहीं, कोई गर्मी नहीं और ना ही भाई ट्रैफिक। तो फिलहाल NH44 में पहुंच गए, तो फटाफट भगाते हैं बाइक, क्योंकि दिल्ली 9 बजे से पहले भाई पहुंचना है, क्योंकि ट्रैफिक हो जाएगा फिर दिक्कत होती है भाई, क्योंकि ये ना ट्रैफिक में बहुत हीट करती है भाई। तो ऐसा लगता है जैसे पता नहीं क्या ही चला रहे हो, डुगाटी की वैन, जैसे डुगाटी हीट होती है ना, ऐसे ही हीट होती है। तो फिलहाल बिना किसी देरी में पुगा रहा आपका भाई। बाकी वेदर चेक करो यार, क्या ही प्यारा वेदर है। बस बारिश हो, भगवान करके बारिश ना मिल जाए, यही दुआ करते हैं भगवान से कि बारिश ना हो। नहीं तो अगर बारिश होगी ना, तगड़ी बैंड बजेगी भाई पीछे से। इसकी टेल लाइट ही नहीं है, टेल लाइट ही वैसे बैंड हो रखी है। बाकी इसका फ्यूल अप भी करवाना है, तो आगे फ्यूल अप करवाते हैं। तो बाकी हाँ, जैसे मैं बता रहा था गाइस, इसमें नॉइज़ प्रॉब्लम आ रही है, तो हर बाइक में प्रॉब्लम चल रही है, पता नहीं क्यों। मैंने सोचा कि मेरी बाइक में नहीं है, बट आगे आपके भाई की बाइक में भी नॉइज़ प्रॉब्लम। तो वो भी फ़िलहाल पहले चल रहे हैं। तो भैया से तो बात हो गई थी, तो भैया बोल रहे थे, बाकी भैया पूरा कोऑपरेट करते हैं भाई, बोल रहे थे कि आज ही कोई नहीं, चेक कर लेंगे। तो भी चल रहे हैं, देखते हैं क्या सीन, क्या बनेगा क्या नहीं। पहले तो फ्यूल डलवाते हैं, फिर निकलते हैं आगे की तरफ। एक तो यही नहीं समझ आता है कि यार सुबह सुबह पावर क्यों नहीं डालते भाई। तो अपने कुरुक्षेत्र वाले पेट्रोल पंप से भी पता किया, वो भी मना करके, अब यहाँ पे पता किया, ये भी मना करके। ये नहीं समझ आया सुबह सुबह पेट्रोल क्यों नहीं डालते यार पावर का। चलो देखते हैं, आगे कहीं मिलेगा तो डलवा लेंगे। तो फिलहाल अभी तो निकल रहे हैं यहाँ से कुरुक्षेत्र से। तो गाइस फिलहाल करनाल पहुँचने वाले हैं थोड़ी देर में। बाकी यार फ्यूल की प्रॉब्लम आ रही है, फ्यूल नहीं मिल पा रहा, पावर देखते हैं, अगर मिल गया तो ठीक है, नहीं तो फिर नॉर्मल तो डलवाना ही पड़ेगा। चल रहे हैं अभी, देखते हैं कहीं मिल जाए तो बढ़िया है। बाकी सुबह सुबह चेक करो भाई, मैंने सोचा था खाली होगा, बट लोग बहुत जा रहे हैं भाई, ट्रैफिक बहुत है। क्योंकि लोग सोचते हैं कि सुबह सुबह निकल जाएंगे, ट्रैफिक कम मिलेगा, अब ज़्यादा ट्रैफिक होने लग गया है। ये चेक करो भाई ट्रक। बाकी राइड करने का मज़ा आ रहा है यार, एक नंबर, ठंडा ठंडा मौसम हो रखा है, पूरा चिल मोड हो रखा है पूरा। अभी चल रहे हैं, देखते हैं पावर मिल जाए। अभी तो तेल की प्रॉब्लम है पहले तो, पता नहीं यार, जब से बाइक ली है ना, नज़र ही लगी है पता नहीं किसी चीज़, कभी कुछ
आपको पता ही है, जिन्होंने मेरे पिछले लोग देखे होंगे, इसमें फ्यूल पम्प की दिक्कत आ गई थी। तो पहले भी मेरी कम से कम नहीं तो 1 मंथ पूरा चंडीगढ़ एजेंसी में खड़ी रही है बाइक, एक फ्यूल पम्प के कारण। अब देखते हैं कितना टाइम लगेगा इसको भी। आज चल रहे हैं, बात करेंगे भैया से, बताएंगे क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। बाकी उम्मीद है भैया से कि भैया प्रॉब्लम का सल्यूशन करवाएंगे। बाकी यार अभी 7 महीने में है, 7 महीने में इतनी प्रॉब्लम फेस कर ली ना मैंने कि मेरा तो एक हिसाब से मन भी उठ गया बाइक से। बट क्या करूँ भाई, अब ले लिए तो चलानी तो पड़ेगी। बाकी यार इसकी अगर मैं बात करूँ ना, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बस ये एक जो छोटी मोटी प्रॉब्लम है ना तो पीछे से ही है। मैंने सोचा मेरी बाइक में दिक्कत है, बट जब मैंने यूट्यूब पे सर्च करा Aprilia RS 457 के नाम से प्रॉब्लम, तो उसमें देखा मैंने ना कई मतलब बहुत लोगों के में मतलब मोस्टली ये प्रॉब्लम आ ही रही है जो मेरी बाइक में अब आई है। तो देखते हैं भैया क्या कहते हैं। मेरा पेट्रोल मिल गया तो अब टेंशन फ्री तेल लगा दिया है, तो अब सीधा कहीं नहीं रुकना, सीधा जाके दिल्ली ब्रेक मारेंगे। अगर कहीं रुकना होगा तो बीच में रुक सकते हैं। बाकी चेक करो भाई, करने की नहर के पास कितना भयंकर पानी आ रखा है भाई, तबाही सीन हो रखा है हिमाचल में। बाकी कावड़ भी चल रही है भाई। तो फिलहाल बाइक को मारते खिंचा, पानीपत टोल आ गया, बस पानीपत टोल पार कर रहे हैं। बस थोड़ी दूर और रह गए दिल्ली। पानीपत के बाद आएगा सोनीपत, सोनीपत के बाद हम हो जाएंगे एंटर दिल्ली में। बाकी मज़ा आ गया गाइस राइड करने का। मौसम एकदम बेहतरीन चल रहा है, अभी तक तो गर्मी नहीं मिली। ये देखो भाई, यहाँ ना बस ये सीन है, देखो भाई ये सब ना टोल से बचने के लिए भाग रहे इधर उधर। ये देखो भाई बंदे कसम से रोंग साइड। तभी गाइस अपने इंडिया में एक्सीडेंट सबसे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यहाँ के मोस्टली बंदे ना रॉन्ग साइड ही चलते हैं। इनको नहीं डैम बचाने के चक्कर में अगले की जान ले लेते भाई। इनको नहीं कोई मतलब, इनको अपना फ़ायदा देखना है कि कहीं से भी मुड़ जाओ भाई। जिसका डर था वही हो गया सीन, बाहर ही स्टार्ट हो गई हल्की हल्की। है भगवान जी रुक जाओ थोड़ी देर, दिल्ली पहुंचने तो एक बार शोरूम पहुंच जाऊँ, फिर डलवा लेना मी भाई प्लीज़ भगवान जी। तो फिलहाल अभी पहुंच गए मूर्थल, बस थोड़ी देर और यहाँ से दिल्ली आई थिंक कम से कम 40 किलोमीटर रह गया है। बाकी जो हमने डेस्टिनेशन पे जाना है वहाँ से है ये 10-12 किलोमीटर आगे और फिर आ जाएगा एजेंसी। गाइस फाइनली दिल्ली हो गई एंटर, बस थोड़ी दूर और। बाकी अभी तक तो ट्रैफिक नहीं है, मुझे लगता है ट्रैफिक हो गया होगा, काफ़ी टाइम हो गया भाई, लेट हो गया आपका भाई। सोचा था 4-4:30 बजे निकलूँ, बट ना करते भी। बाकी मौसम चेक करो, पूरे बादल हो रखे हैं। बस भगवान से यही दुआ है कि बारिश ना हो, पहुँच जाए एक बार, फिर चाहे जितनी मर्जी हो जाए। तो भगवान जी कृपा बनाए रखना बच्चे पे। ये चेक करो भाई, आज पुलिस वाले भी नहीं खड़े, नहीं तो यहाँ पे सुबह सुबह पुलिस वाले भी खड़े होते हैं। फिलहाल यहाँ से 38 किलोमीटर रह गया, तो मैप वगैरह लगा लिया क्योंकि आगे कन्फ्यूज़न रहती है, इसलिए आपके भाई ने मैप लगा लिया है। तो अभी चल रहे हैं। बाकी मौसम एकदम बेहतरीन है, अभी तो गर्मी नहीं महसूस हो रही। बाकी सुबह सुबह आज ट्रैफिक कम ही मिले तो बढ़िया है यार। अभी सुबह के 7:30 हुए तो भयंकर देखो इतना ट्रैफिक है। अब सही तो थोड़ा लेट होता तो क्या ही बैंड बजने वाली थी। बाकी अभी तो ट्रैफिक कम हो गया क्योंकि यहाँ से दुकानें वगैरह उठा दी हैं, तो उसके कारण रोड भी लोग होता था, थोड़ा खुला सा महसूस होता है, इतना ट्रैफिक महसूस नहीं होता। आई थिंक 22 किलोमीटर रह गए यहाँ से, तो भी चल रहे हैं, देखते हैं। बाकी थोड़ा वेट करना पड़ेगा, एजेंसी 9, 9:30, 10 बजे तक की खुलती है,
कोई नहीं, वेट कर लेंगे यार, ट्रैफिक से तो बचेंगे। दिल्ली में ना सबसे प्यारा मुझे ये रोड लगता है, क्योंकि साफ़ सुथरा भी और ऊपर से इतना ट्रैफिक भी नहीं होता है इस पर। मतलब चलता हुआ ट्रैफिक मिलता है, इतना नहीं मिलता, बंदा इजीली और चलता ही रहता है। दिक्कत परेशानी तब होती है जब भाई स्लो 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 चलना पड़ता है। आई थिंक मुझे जहाँ मिलेगा जिस रोड पे भी अभी तक जितनी बार आया हूँ अब तक तो नहीं मिला, इस बार शायद मिलेगा मुझे लग रहा है। गाइस चेक करो, सस्ती जी वैगन, बंदे ने पूरी जी वैगन बना रखी है बोलेरो को। ऐसा लग रहा था पीछे दूर से जी वैगन चल रही है, जब मैं पास है तो देखा बोलेरो है भाई। तो तेरी बहन की गाइस स्कूटी वाले ने फ्लाई वाई दिया, डरा ही दिया। सही है भाई, सही है। चचा अभी रोड बाकी ना यार थोड़ा पिछल जाता हूँ यहाँ पे आके, क्योंकि इतना नॉलेज जो लोकल हो उसके तो पता ही है कहाँ जाना कहाँ नहीं। हम तो कभी कभार आने वाले हैं तो इतनी नॉलेज नहीं है भाई रोड की, धीरे धीरे हो जाएगी। बाकी चेक करो भाई, पुलिस वाले खड़े होना शुरू हो गए हैं सुबह सुबह, कोई टेंशन नहीं भाई। तो हमें जाना है सीधे नोएडा रोड पे। भाई चेक करो, पूरे खड़े हुए हैं चालान काटने के लिए। ये चेक करो, ये सुबह सुबह पूरे जोरों शोरों से चालान काट रहे हैं लोगों के। गाइस फाइनली पहुंच गए हैं ओखला। तो यहाँ से बस थोड़ी दूर और 700 मीटर पे है गाइस शोरूम। जब शोरूम अभी शोरूम तो कहाँ ही खुला होगा फिलहाल, जो मर्जी है पहले आगे भाई, क्योंकि बाद में फिर कौन वेट करता। तो यहाँ देखो गाइस सारे शोरूम है, बजाज, रॉयल एनफील्ड, ट्रायम्फ। भाई वो रहा सामने अप्रीलिया KTM शोरूम, अभी तक तो नहीं खुला। गाइस फिलहाल सर्विस सेंटर पहुंच गए हैं, तो यहाँ वेट कर रहा हूँ क्योंकि ट्रैफिक होता है ना, इसलिए मैं जल्दी आ गया थोड़ा। तो अभी 1 घंटा बाकी है, 1 घंटे बाद ये फिर सर्विस सेंटर खुल जाएगा। बाकी ये रहा सर्विस सेंटर, ये खड़ी हमारी बाइक। तो दिखाते हैं जैसे आएंगे भैया क्या दिक्कत है इसमें। गाइस फाइनली ओपन हो गया, अंकल आ गए हैं, तो गेट ओपन हो गया थोड़ी देर में। तो गाइस लड़के आ गए हैं सर्विस वाले, तो उन्होंने बताया कुछ इसका ये वाला पार्ट कुछ यहाँ पे है, कोई ख़राब है, तो कंपनी प्रोवाइड करा रही है। तो कंपनी के ऑफिशियल कॉल जा रही है लोगों के पास, तो खुद बोल रही है कंपनी चेंज कराने को। तो ये बढ़िया लगा। तो वैसे भैया से बात हो गई तो बोल रहे हैं आधा घंटा लगेगा, तो फटाफट करवाते हैं इसको। गाइस फाइनली गाड़ी लग गई है, बस इसके पार्ट खुलने शुरू हो गए हैं, बस देखते हैं क्या है इसका। गाइस फिलहाल इसमें ये पार्ट चेंज हो गया, नया वाला लग रहा है, तो बस थोड़ी देर और फिर चलेंगे। गाइस फाइनली फिटिंग हो गई है, तो अब टेस्ट ड्राइव जाएगी, उस पर पता चल जाएगा कि पावर ड्रॉप किस वजह से हो जाए। अगर पावर ड्रॉप ना हो तो वेल एंड गुड। तो गाइस अभी फाइनली जा रही है टेस्ट ड्राइव के लिए, अब पता चल जाएगा कि पावर ड्रॉप हो रही है कि नहीं हो रही। अगर इसकी पावर फिर भी ड्रॉप हो रही है तो फिर इसका आई थिंक हेड वगैरह चेंज होएगा द नेक्स्ट डे। उसके बाद उन्होंने बोला कि हाँ इसमें पावर ड्रॉप की प्रॉब्लम है, तो हफ्ते के लिए बाइक छोड़ दो। तो वो बाइक छोड़ के आ गया आपका भाई। तो दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में क्या क्या हुआ क्या नहीं, पावर ड्रॉप जो हो रही थी प्रॉब्लम वो ठीक हुई है कि नहीं हुई। तो गाइस यही व्लॉग करता हूँ एंड आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगी तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। आज के लिए बाय बाय।